हेलो फ्रेंड्स, नेक्स्ट जेसीबी नया ब्लॉग में सबको स्वागत है फिर से। फ्रेंड्स, आज हम आया हूँ मेरा ट्रैक्स टार्जन के पास। इधर ही काम चल रहा है, देखने के लिए आया सुबह। काम तो बहुत ही जोर कदम से चल रहा है क्योंकि काम तो बहुत रुका हुआ है। पब्लिक का काम, मालिक का काम भी बहुत ही जम गया पूरा। ये देखिए पूरा काम कर रहा है, अभी ग्राइंडिंग मार रहा है। फ्रेंड्स, ये देखिए ये मिस्त्री मेरा भाई है। अभी जो बाकेट का जो रेम उसका बुकिंग का पेज को बना रहा है पेज। इनका तो सारा काम हो गया। ये नया पूरा ये बाकेट लिंक इसका भी काम हो गया है। ये जो पिन पिवट ये पुराना वाला, इसको तो निकाल दिए, फेंक देंगे। और ये सामान नया है, बिल्कुल नया। और ये पिन इधर बहुत सारा पार्ट्स आया है, पूरा बूस्ट पिन जितना सारा ख़राब हो गया उतना ही ले लिया हम कंपनी तरफ से। ये देखिए नया नया बूस्ट है। ये दांत का जो नाट बोल्ट होता है ये, और इसमें भी एक पिन है तो चेंज करेंगे। बहुत सारे पार्ट्स को कंपनी से परचेस किया हम लोग। और मेरा साथ तो विवेक तो है ही, हमको भाई बहुत मदद कर रहा है विवेक भैया। और कम से कम हाय बोलो भाई। हाँ, हाय बोल दिया। और आगे का काम तो हो गया, आगे फिटिंग कर लिया। कल रात को दिखा नहीं पाया, पूरा अंधेरा हो गया था। रेमूम पूरा फिट कर दिया हम लोग। और 2-4 दिन लग जाएगा। गैरेज का सामने दिखा रहा हूँ हमें। इसी गैरेज में हर टाइप का गाड़ी का काम होता है, मशीन का काम होता है। इसमें लाइट मशीन है और इलेक्ट्रिशियन का काम चलता है। इधर नया बैटरी वैटरी मिलता है यहाँ पर। तो फ्रेंड्स ठीक है, इधर से निकल जाते हैं हम निकल जाएंगे। और जहाँ पर काम चल रहा है हम लोग का उधर ही जाएंगे, वीडियो दिखाएंगे आप लोग को। आप लोग देखते रहिए, हम निकल जा रहा हूँ उधर से। ठीक है। लोडिंग हो चुका है, अभी निकल जा रहा है ये सुजीत भैया। ये भी दूसरा साइड पे जा रहा है।
फ्रेंड्स अभी हम आप लोग को दिखाएंगे डंपिंग पॉइंट कहाँ हो रहा है। इसका लोडिंग हो गया, निकल जा रहा है जसराम भैया। फ्रेंड्स नेक्स्ट जेन जेसीबी का ब्लॉग आज इतना ही। बहुत ही थक गया, हम सुबह से ट्रैक्स का पास गया हूँ और अभी इधर वीडियो बनाने आया और उन लोग का साथ भी थोड़ा मदद किया, मशीन वशीन चला दिए थोड़ा सा टाइम। आज इतना ही। अगर मेरे ब्लॉग्स को अच्छे लगे तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। कोशिश करेंगे कि अच्छा ब्लॉग लाने के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, ठीक है, आज इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।